तो गाइस ये रहा बुलेट शूट वाला ड्रोन जो कि आता है ब्रसलेट मोटर के साथ, जिससे ड्रोन काफ़ी स्टेबल रहता है। आप लोग देख सकते हैं कि ये कितना स्टेबल है वीडियो में, इसका स्टेबिलिटी आप लोग देख सकते हैं। एंड गाइस इसमें आता है 3 कैमरा और ये जाता है 500 मीटर दूर। और इसका फुल ब्लॉग देखने के लिए प्रोफाइल के जस्ट नीचे क्लिक कीजिए वीडियो क्वालिटी और इसमें कैमरा कितना है। इसका फुल ब्लॉग देखने के लिए प्रोफाइल के जस्ट नीचे क्लिक कीजिए, मैंने लिंक दिया हुआ है, अनबॉक्सिंग ब्लॉग डाला हुआ है अपने यूट्यूब चैनल पे। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ब्लॉग के लिए, ऑल टाइप ब्लॉगिंग के लिए। बाय टाटा, लव यू, और मिलता है नए ब्लॉग के साथ।